क्या हम सच में पहाड़ों, नदियों और रास्तों को खोजने निकलते हैं या खुद को? जबकि कहीं न कहीं हमें पता होता है कि मन की शांति किसी जगह में नहीं, मन के भीतर ही मिलती है। फिर हम इतना भटकते क्यों हैं? क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि इस सच तक पहुँचने के लिए पहले भटकना ज़रूरी होता है? या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि खुद को पाने से पहले हमें खुद को खोना पड़ता है? और क्या शांति का मतलब खुद को ढूँढ लेना नहीं बल्कि इतना भटक जाना है कि हमारे साथ हमारा मैं ही ना बचे?